अरे दोस्तों, मेरी मालकिन ने मुझे चुरमुरा लाने भेजी थी, लेकिन घर आने के बाद मालकिन दिख ही नहीं रही है। चलो जल्दी से थोड़ा चुरमुरा को गप कर लेता हूँ ताकि मेरी मालकिन को पता ना चले। चलो चुरमुरा तो खा लिया, अब यहाँ से भागकर इस वॉशिंग मशीन के ऊपर चढ़ जाता हूँ ताकि मालकिन को भनक भी ना लगे कि मैंने चुरमुरा खाया। अरे मंकी, तूने बिना पूछे मेरा चुरमुरा खाकर बहुत गलत किया। रुको तुम्हें सबक सिखाता हूँ। ये लो, तुम वॉशिंग मशीन के अंदर जाओ। बाप रे! अरे रुको रुको, मालकिन मुझसे भारी गलती हो गई, मुझे माफ कर दो। अरे मालकिन, अब मैं दोबारा ऐसा गलती कभी नहीं करूंगा। अरे मालकिन, मेरा अगवाड़ा पिछवाड़ा पूरा लाल हो गया, अब तो मशीन को बंद कर दो। नहीं, जब तक तुम्हारे दोस्त लोग इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करेंगे तब तक नहीं छोड़ूंगी। अरे मालकिन, आज सभी अच्छे लोग लाइक सब्सक्राइब कर देंगे, अब तो मुझे छोड़ दो।